हेलो फ्रेंड्स, लेट्स अब डिस्कस ऑफ एनटीए टीपीसी मॉक टेस्ट 30। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। परसेंटेज ऑफ द वाटर लिफ्ट इन द सॉयल व्हेन प्लांट्स विल्ट्स इज नोन एज, तो यहाँ पर बात करते हैं ऑप्शन नंबर बी की, विल्टिंग कोफिशिएंट। क्वेश्चन नंबर सेकंड, अ पॉपुलेशन ऑफ सिमिलर ऑर्गेनिजम्स विच आर कैपेबल ऑफ इंटरब्रीडिंग टू फॉर्म फर्टाइल ऑफ स्प्रिंग। सिमिलर बोला तो यहाँ पर स्पीसीज होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट इज करेक्ट। क्वेश्चन नंबर थर्ड, इफ अ फॉरेन जीन इज बाउंड टू द PVU फर्स्ट साइट एट PBR 322, आइडेंटिफाई द करेक्ट ऑप्शन from the following recombinants will grow in the tetracycline containing medium. Question number 4, cancer detection is based on biopsy, histopathological studies of tissue, blood test, bone marrow test, all of these. Question number 5, a diploid cells has 2n equal to 4, if this cells divides by mitosis, how many types of genotypes are formed amongst the daughter cells, because mitosis is also a equational division, then it is first same type of genotype as of the mother cell. Question number 6, a smallest gene in human genome is the, ये NCERT में नहीं दिया हुआ है तो ये बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है, TDFSRY आर करेक्ट बट आई डोंट नो अबाउट दिस क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 7, पोमैटो इज अ सोमैटिक हाइब्रिड बिटवीन पोटैटो एंड टोमैटो इज प्रोड्यूस्ड बाय विच कल्चर, प्रोटोप्लास्ट कल्चर। क्वेश्चन नंबर 8, फिल इन द ब्लैंक्स इन द सेलेक्टिंग ऑप्शंस, बायोगैस इज अ मिक्सचर ऑफ गैसेस विच प्रीडोमिनेंटली कंटेन्स मीथेन and it's used as fuel. Methanogens are commonly found in the anaerobic during sewage treatment. Phir trichoderma species are free living fungi and effective biocontrol agents of several plants and pathogens. Question number 9, bryophytes have evolved from which of the following chlorophyte ancestors. Question number 10, animals that have had their DNA manipulated to possess and express a foreign gene are called transgenic animals. Question number 11, which of the following is describes an electrostatic precipitator, is a primary device that can remove gaseous emissions such as SO2, not for its particulate matter. Option B, is used to remove particulate matter in the exhaust of the thermal power plants. Option C, has electrode wires and collections plates. Option first is not correct. Question number 12, vegetative propagations of agave by bulbil. Question number 13, mark the wrong statement. Progesterone is a hormone releasing intrauterine device. Okay. Lips loop is a copper releasing intrauterine device. No, it is non-medicated intrauterine devices. Nonoxynol 9 has a spermicidal effect. Okay. Besides contraceptions, condoms also protects against sexually transmitted disease. Nonoxynol 9 is the type of chemical contraceptive. It has spermicidal properties. Question 14, arrange the following events of sexual reproduction in the correct sequence. Microsporogenesis ke baad fir ki hota kya hai ki pollen vessel interaction, uske baad fir hoga triple fusion ke baad embryogeny. Question 15, which kind of the pyramid represented by the given figure? Primary consumer, secondary consumer, because pyramid of biomass in aquatic ecosystems.
क्वेश्चन नंबर 16, स्पीसी डाइवर्सिटी इंक्रीजेज एज वन मूव्स फ्रॉम हाई टू लो एल्टीट्यूड्स। अगर हम लो से हाई की तरफ जाएंगे तो डिक्रीज होगा, बट हाई से लो की तरफ आएंगे तो इंक्रीज होगा। स्पीसी डाइवर्सिटी। क्वेश्चन नंबर 17, करेक्ट मैचिंग करना है। जो फर्टिलाइजेशन आल्सो रिलेट टू एम्पुला ऑफ ओविडक्ट। उसके बाद बात करते क्लीवेज, क्लीवेज इज आल्सो स्टमस ऑफ ओविडक्ट। फिर मारूला, मारूला इज आल्सो रिलेट फॉर लेटर पार्ट ऑफ ओविडक्ट। फिर ब्लास्टोसिस्ट, ब्लास्टोसिस्ट आल्सो रिलेट फॉर यूटेराइन वॉल। फिर पार्चुरेशन की बात करते हैं, पार्चुरेशन आल्सो सर्विक्स। क्वेश्चन 18, इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्क्लेरेनकाइमेटस फेरिसाइकिल इज फाउंड इन द फॉर्म ऑफ सेमी लूनर पैचेस जस्ट अबव फ्लोएम बंडल्स सनफ्लावर स्टेम। क्वेश्चन 19, बैक्टीरिया आर सिंपल इन स्ट्रक्चर्स बट कॉम्प्लेक्स इन देयर बिहेवियर रिस्पेक्टिवली। क्वेश्चन 20, विच ऑफ द फॉलोइंग मॉलिक्यूल्स इज द मोस्ट टॉक्सिक टू द सेल्स, अमोनिया। क्वेश्चन 21, विच स्टेटमेंट इज करेक्ट रिगार्डिंग टू स्ट्रक्चर्स ऑफ स्केलेटन मसल्स। ईच मीरोमायोसिन इज मेड अप ऑफ टू यूनिट्स, हेवी मीरोमायोसिन एंड लाइट मीरोमायोसिन। क्वेश्चन 22, कॉटिलिडन्स ऑफ मेज ग्रेन इज कॉल्ड एस्कुटेलम। दिस इज गिवन ऑफ डायरेक्ट एनसीईआरटी। इन करेक्ट मैचिंग विद डायग्राम ऑफ टिश्यू इज देयर लोकेशंस इन करेक्ट। ऑप्शन नंबर सी, वॉल ऑफ ब्लड वेसल्स, दिस इज इनकरेक्ट। क्वेश्चन 24, द डायग्राम गिवन हेयर इन इज द स्टैंडर्ड ईसीजी ऑफ अ नॉर्मल पर्सन। द पी वेव रिप्रेजेंट, द पी वेव रिप्रेजेंट ऑफ डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया और कॉन्ट्रैक्शन ऑफ बोथ एट्रिया। और जो यहाँ पर क्यों आर एस दिया है, तो यहाँ पर होगा डीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल, और टी दिया है तो टी आर रिप्रेजेंटेड ऑफ रीपोलराइजेशन ऑफ वेंट्रिकल्स। हालांकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगभग हर बार एग्जाम में, मेन एग्जाम में आता है नीट, और लगभग मैंने हर जितने भी अब तक एनटी अभ्यास को किया है, जितने मॉक टेस्ट हमने करवाए हैं या किए हैं, उनमें सब में इससे रिलेटेड एक ना एक क्वेश्चन दिया ही है। क्वेश्चन नंबर 25, इफेड्रिन ऑब्टेन फ्रॉम द स्टेम्स ऑफ इफिड्रा इज गिवन टू क्योर रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स। क्वेश्चन नंबर 26, नेम द हार्मोन विच स्टिमुलेट्स ट्रांसवर्स और आइसोडायमेट्रिक ग्रोथ, इथाइलिन। क्वेश्चन नंबर 27, फॉलोइंग स्टेटमेंट जस्टिफाइज दैट सेल इज अ सेल्फ कंटेन्ड यूनिट। इट इंडिपेंडेंटली कैरीज आउट ऑल फंडामेंटल बायोलॉजिकल प्रोसेस। इट ऑक्सीडाइजेज फूड मॉलिक्यूल्स टू प्रोड्यूस एनर्जी एंड यूटिलाइजेज द एनर्जी टू सिंथेसाइज कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल्स रिप्रोड्यूसर्स विद सिमिलर हेरिडिटरी प्रॉपर्टीज, यानी कि ऑल ऑफ दिस इज ऑल्सो करेक्ट। क्वेश्चन 28, इन C4 प्लांट्स कार्विन साइकिल ऑपरेट्स इन एस्ट्रोमा बंडल सेथ फॉर क्लोरोप्लास्ट इन C4 प्लांट। क्वेश्चन 29, व्हिच आर द फॉलोइंग लेवल्स इंटरेक्शंस अमंग्स ऑर्गेनिजम्स कैन हैव इफेक्ट ऑफ स्पीसीज पॉपुलेशंस इकोसिस्टम एंड ऑल ऑफ द अबव। क्वेश्चन नंबर 30, एफ सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड इज मेथायोनिन। क्वेश्चन 31, व्हेन CO2 कंसंट्रेशन इन द ब्लड इंक्रीजेस ब्रीथिंग बिकम्स फास्टर एंड डीपर। क्वेश्चन 32, द एसिड सॉल्युबल पूल फॉर्म ड्यूरिंग द केमिकल एनालिसिस ऑफ लिविंग टिश्यूज वुड हैव ऑल एक्सेप्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज आल्सो RNA। क्वेश्चन 33, टोटल नंबर ऑफ टेट्रार्स इन अ ह्यूमन म्योसाइट इज 23। क्वेश्चन 34, एन एडोलसेंट ह्यूमन बिलो 17 ईयर्स ऑफ एज नॉर्मली हैज डेंटल फार्मूला हैज, नॉर्मली तो होता है 21-23, बट यहाँ पर दिया है 2122/2122। यहाँ पर जो विजडम टीथ है वो अभी नहीं आया, विजडम टीथ को अगर वो बोलते हैं अक्ल का दांत, तो दिस इज नॉट अपीयर इन बिलो द एज ऑफ 17 ईयर्स।
क्वेश्चन 35 द बॉडी ऑफ टीनोफोर्स बीएस एक्सटर्नल सोर्स ऑफ सेलिएटेड कॉम्प्लेक्स दीज आर 8 इन नंबर. क्वेश्चन 36 द न्यूरॉन्स लैक द एबिलिटी टू डिवाइड एज दे लैक सेंट्रियोल्स. क्वेश्चन 37 इफिफाइसिस सेरिब्राई इज अनदर नेम ऑफ पीनियल ग्लैंड्स. क्वेश्चन 38 अपॉन कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ वन मॉलिक्यूल ऑफ आयुर्वेदिक एसिड इन द माइटोकॉन्ड्रियल रेस्पिरेशन द मॉलिक्यूल्स ऑफ एटीपी जनरेट्स आर 15. क्वेश्चन 39 विच ऑफ दीज स्टेटमेंट्स अबाउट गैस्ट्रिक सिक्रीशंस ऑफ HCl इज फॉल्स. HCl इज हाइड्रोलिसिस ऑफ पेप्टाइड बॉन्ड्स. नो HCl इज आल्सो सिक्रेटेड बाय द पैराइटल सेल्स. HCl इज द needed for maximum activity of pepsins. HCl is needed for the conversions of pepsinogens to pepsins. Question number 40 in a random mating populations an autosomal recessive disorder is also present in 60 individual out of the 6000. What is the number of homozygous normal capital A offspring in population? 4860. Question number 41 identify the correct sequence of human evolutions. Ramapithecus फिर Australopithecus के बाद फिर Homo habilis के बाद Homo erectus फिर Homo sapiens. Question number 42 greenhouse effect is due to accumulations of CO2 and depletions of O3. Question number 43 the infections of the respiratory passages and not nose but not of the lungs occurs due to which viral disease? Common cold. Endosperm development in angiosperms. Angiosperm is also mostly of free nuclear type. Question 45 embedding of the blastocyst into the endometrium of uterus is immediately followed by the secretions of human choriogonadotropin HCG by placenta. Placenta के द्वारा 4 hormones secrete होते हैं. एक होता HCG, एक होता HPL और एक progesterone, एक estrogen. Question 46 on the basis of nucleoid oblique carrion viruses should be included in prokaryote, progenote, protovirus? No. Question number 47 a disc like reduced stem is found in onion. Question number 48 a food chain starts with producers. Question 49 which of the following is absent in leg of cockroach? Fibula absent hota hai. Coxa, tibia, femur. Question 50 Enteridium in ferns is multicellular and jacketed. Question 51 the probe in DNA fingerprinting is radioactive single stranded DNA molecules. Cell differentiation is accompanied during the period of diminishing growth. Due to non-disjunctions of chromosomes during spermatogenesis, some sperms carry both sex chromosomes 22A plus XY and some sperms do not carry any sex chromosome 22A plus 0. If these sperms fertilize normal eggs 22A plus X, what type of genetic disorder respectively appears among the offspring? Klinefelter syndromes and Turner syndromes. Question number 54 what does the organisms with very high intrinsic growth rates have short generation time? Question number 55 read the given statements and select the correct options. Tropical rainforests are disappearing fastly from developing countries such as India, but statement second no value is attached to the these forests because these are poor in biodiversity. No, high diversity. This is wrong.
यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट आर करेक्ट बट सेकेंड इज ऑल्सो रॉन्ग। क्वेश्चन 56, गोल्डन राइस डेवलप्ड थ्रू द ट्रांसजेनिक अप्रोच इन द इनरिच विस्ट हाई विटामिन ए कंटेंट, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन 57, अ फंगस विद हाइफी कंटेनिंग टू न्यूक्लियाई फ्रॉम द डिफरेंट जीनोम्स, द न्यूक्लियाई डू नॉट फ्यूज बट डिवाइड इंडिपेंडेंटली एंड साइमल्टेनियसली आर न्यू सेल्स आर फॉर्म्ड इज बसिडियोमाइसिटीज। क्वेश्चन 58, एक्टिवेटेड स्लज फॉर्म ड्यूरिंग सेकेंडरी ट्रीटमेंट इन अ सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट कैन बी फर्दर यूज्ड एज फीड फॉर बायोगैस प्रोडक्शंस, इनोकुलम ऑफ इनोकुलम फॉर ऑक्सीडेशन टैंक, बायोपेस्टिसाइड्स बट बायोपेस्टिसाइड नो फॉर फीड ऑफ बायोगैस प्रोडक्शंस, इनोकुलम ऑफ ऑक्सीडेशन टैंक। क्वेश्चन 59, इन फोटोरेस्पिरेशन प्रोसेस CO2 इज रिलीज इन विच सेल्स ऑर्गेनेल्स आर माइटोकॉन्ड्रिया। क्वेश्चन 60, ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन द पॉलन ट्यूब ऑफ द पॉलन ग्रेन्स यूजली इंटर्स द एम्ब्रायो सैक थ्रू माइक्रोपाइल। क्वेश्चन 61, ऑल द गिवन फंक्शंस कैन बी परफॉर्म बाय पैरेन्काइमा एक्सेप्ट मैकेनिकल सपोर्ट। क्वेश्चन 62, ऑल ऑफ द फॉलोइंग आर फोर कार्बन कंपाउंड्स एक्सेप्ट पायरविक एसिड को छोड़ के, बाकी मैलिक एसिड, सक्सिनिक एसिड, ऑक्सैलोएस्टिक एसिड। क्वेश्चन 63, एमटीपी इज कंसीडर्ड सेफ अप टू हाउ मेनी वीक्स ऑफ प्रेगनेंसी इट विल। क्वेश्चन 64, सेंसिटिव प्लांट टच मे नॉट प्लांट विच सो पैराटोनिक सीजमोनास्टिक मोमेंट्स बिलोंग टू मीमोसॉइडी। क्वेश्चन 65, एंटीबॉडी ऑलरेडी प्रेजेंट इन द ब्लड प्लाज्मा ऑफ अ पर्सन विद ब्लड ग्रुप ए बी इज बाय आर एंटीबॉडीज आर नॉट प्रेजेंट ऑलरेडी, ओके बट एंटीजन आर प्रेजेंट। क्वेश्चन 66, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम, करेक्ट स्टेटमेंट रिकॉर्डिंग क्या करना है, इट रिप्रेजेंट फॉस्फोरस साइक्लिंग इन अ टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम, ओके इट रिप्रेजेंट फॉस्फोरस साइक्लिंग इन एक्वाटिक इकोसिस्टम, दिस इज नॉट करेक्ट। नेचुरल रिजर्वायर ऑफ फॉस्फोरस इज फॉस्फेट रॉक्स, ओके देयर इज नो रेस्पिरेटरी रिलीज ऑफ फॉस्फोरस इन टू एटमोसफेयर, गैसेस एक्सचेंज ऑफ फॉस्फोरस बिटवीन ऑर्गेनिजम्स एंड एनवायरमेंट अकर्स टू द कंसिडरेबल एक्सटेंट नो। क्वेश्चन 67, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज इज कॉज्ड बाय अ वीरॉइड, द पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज इज कॉज्ड बाय वीरॉइड कॉल्ड द पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर्स वीरॉइड, इट इज एन इंपॉर्टेंट पैथोजेंस ऑफ पोटैटो एंड टोमेटो, वीरॉइड इज एन इन्फेक्शियस एजेंट विच इज स्मॉलर देन वायरसेस, दे कंटेन वेरी लो मॉलिक्यूलर वेट एसेस आरएनए एंड लैक अ प्रोटीन कोट। क्वेश्चन 68, चूज द करेक्ट ऑप्शन दैट अ सिंगल जीन प्रोडक्ट मे प्रोड्यूस मोर देन वन इफेक्ट इन प्लियोट्रॉपी। क्वेश्चन 69, ट्रीटमेंट विद एलोक्सान डिस्ट्रॉयज बीटा सेल्स ऑफ आइसलैंड्स ऑफ लैंगरहैंस। क्वेश्चन 70, एंजाइम्स दैट कैटालाइजेस the removal of groups from substrate by mechanisms other than hydrolysis leaving double bonds or lysis. Question number 71, which phase of menstrual cycle is of constant duration even if there is change in total number of days in a cycle, luteal phase or secretory phase? क्वेश्चन नंबर 72, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट विद रिस्पेक्ट टू द सेल साइकिल, डुप्लीकेशंस ऑफ जीन अकर ट्वाइस इन मियोसिस, नो कैरियोकाइनेसिस अकर्स ट्वाइस ड्यूरिंग मियोटिक डिविजन्स, इफ सेल इज सिग्नल्ड नॉट टू डिवाइड फर्दर इट एंटर्स क्वेश्चन स्टेज
After telophase, first chromosome's number is reduced to half. Question number 73. Which of the following is not a character of amphibians? Amphibians का character कौन सा नहीं है? Monocondylic skulls नहीं होता है. But I think this is not exact correct. Respirations through skin, lungs and vocal cavity. Okay, mesonephric kidney, three chambered heart. But अगर देखा जाए तो यहाँ पर C correct है, but this is not well correct. Question number 74. Which of the following is incorrect match regarding the drug and its source? LSD for Clavis purpurea, opium papaver somniferum, फिर हसीस erythroxylum coca, no, ganja cannabis plant. Question number 75. Oh, ये क्या हुआ? I think. ओके, क्वेश्चन नंबर 76. द ह्यूमन हिंड ब्रेन कंप्राइजेस थ्री पार्ट्स, वन ऑफ विच इज सेरिबेलम. क्वेश्चन नंबर 77. डिप्लोस्पोरी इज फाउंड इन पार्थेनियम एंड टेरेक्सिकम. Question number 78. In hard cells, which one acts as a secondary messenger that speeds up muscles contractions, each response to adrenal, yani ki CAMP, yani ki CAMP. Question number 79. An animal cell differs from higher plant cell is possessing centrosome. Centrosome is an organelle usually containing two cylindrical structures called centrioles. Centrioles are usually found in all the animal cells except amoeba. Centrioles are absent in higher plants. The primary functions of the centriole is locomotion, and the role of centrioles in cell division is a secondary function. Centrioles take part in the synthesis of basal bodies, cilia, flagella and spindle poles. Question number 80. Regulations of an organism occurs through aggregations, interactions, equilibrium and change. Aggregations refer to a state when a group of organisms of the same or different species living closely together but less integrated than a society. Interactions represents a mutual or reciprocal actions or influence. It can be positive or a negative. Equilibrium is a state in which opposing forces or influencing are balanced with each other to produce a neutral effect. Change refers to have altered or modified. Question number 81. At 82 to 90 degree centigrade, the hydrogen bond between nitrogen bases of complementary strands of DNA break to uncoil and separate two strands. This is called denaturation, melting. But I think few 90 to 95, this is more correct for denaturation. Question number 82. The Tasmanian wolf is an Australian marsupial, and why does it appear like placental wolf? They underwent similar selection pressures. Question number 83. The branch of science which studies the interactions among organisms and between organisms and physical environment is called as ecology.
जर्मन बायोलॉजिस्ट इकोलॉजी टर्म को दिया था हेकल ने 1869 में। क्वेश्चन नंबर 84, मार्क द मिसमैच्ड वन, इक्टोकार्पस हेप्लोडिप्लॉन्टिक, फाइकस डिप्लॉन्टिक, स्पाइरोगारा हेप्लॉन्टिक, सेलेजनेला डिप्लॉन्टिक, नॉट डिप्लॉन्टिक। हालांकि इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है और विद शॉर्ट ट्रिक, सारे एग्जांपल्स मैंने शॉर्ट ट्रिक के द्वारा कर रखे हैं। आप लोग, जिन लोगों को नहीं पता होगा वो प्लीज़ उसको विज़िट करना, देख लेना वो वीडियो, आपको सारा आपका सारा एग्जांपल तैयार हो जाएगा। क्वेश्चन 85, अ चेंज इन जीन नंबर इज फाउंड इन विच ऑफ द फॉलोइंग क्रोमोसोम्स एब्रिएशंस, डुप्लीकेशंस एंड डिलीशन। क्वेश्चन नंबर 86, विच पार्ट ऑफ लीफ इज सेंसिटिव टू स्लीप एंड ए सॉक्स मोमेंट फॉर पल्विनस। क्वेश्चन नंबर 87, प्रोटोजोअन हैविंग चैम्बर्ड एंड परफोरेटेड सेल्स विच डेवलप रेटिकुलेट सिवडोपोडिया बिलोंग टू विच ऑफ द फॉलोइंग फोरामिनिफेरेंस, इज अ यूनिसेलुलर प्रोटिस्ट विद सेल्स दैट आर डिवाइडेड इनटू चैम्बर्स, दीज आर एडेड ड्यूरिंग द ग्रोथ थ्रू द सिंपल फॉर्म्स आर ओपन ट्यूब्स और हॉलो स्पेस, सम ऑफ दीज स्पीसीज फॉर्म्स अ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप विद एल्गी ऑन फीडिंग एबिलिटीज, दीज आर हेटरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स। क्वेश्चन नंबर 88, व्हाट इज द परमानेंट क्योर ऑफ एडीनोसिन डीएमिनेज डिफिशेंसी इन चिल्ड्रेन। तो ये ऑप्शन नंबर डी की बात अगर करते हैं तो डी है इंट्रोडक्शंस ऑफ जीन इज आइसोलेटेड फ्रॉम द बॉन्ड मैरो सेल्स विच प्रोड्यूस एडीए इनटू द सेल्स ऑफ द पेशेंट एट अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज। दिस इज मोस्ट करेक्ट बिकॉज जो ये एडीए आर बेस्ड, ये अप्लाई की जाती है जीन थेरेपी के लिए। जीन थेरेपी सबसे पहले यूज़ की अगर फर्स्ट फोर ईयर गर्ल्स के ऊपर 1990 में। क्वेश्चन नंबर 89, द स्पेसिफिक रिसेप्टर्स रिस्पॉन्सिबल फॉर द बैलेंस ऑफ द बॉडी एंड पोस्चर आर क्रिस्टा एंड मैकुला। क्वेश्चन नंबर 90, दिस इज डायरेक्ट गिवन इन एनसीईआरटी, जो सी दिया है डीएनए को रिप्रेजेंट करता है, डीएनए कॉइलिंग को, जो बी दिया है एच वन हिस्टोन को रिप्रेजेंट करता है, उसके बाद जो ए दिया है हिस्टोन ऑक्टामर को रिप्रेजेंट करता है। जो स्ट्रक्चर्स, ए इज द हिस्टोन कोर विद टू मॉलिक्यूल्स ईच ऑफ फोर हिस्टोन्स प्रोटीन। इस प्रकार से 90 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, और जिन लोगों को जब वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़, जिन लोगों ने अभी तक सब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए वीडियो को, ताकि मुझे एक अलग प्रकार का मोटिवेशंस मिले और मुझे अच्छा लगे, ताकि मैं तो पर डे लगभग एक वीडियो अपलोड करता हूँ एनटीए टीपीसी वाली मॉक टेस्ट, ये 2021 वाले जो नए मॉक टेस्ट अपलोड हुए हैं उनसे रिलेटेड है। देयर आर लॉट्स ऑफ क्वेश्चन, मैंने देखा है कुछ ज़्यादातर तो एनसीईआरटी से हैं, कुछ क्वेश्चंस हैं जो आउट ऑफ एनसीईआरटी है, जो उन पे आप लोगों को ध्यान देना नहीं है। हालांकि ध्यान अगर हम जान लेते तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मतलब कोई बुराई नहीं है। हो सकता है कुछ क्वेश्चन आउट ऑफ एनसीईआरटी आ जाएं जिसको हम सॉल्व कर सकें। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए प्लीज़। थैंक्स वॉच फॉर दिस वीडियो, थैंक यू सो मच।